जो अब next pattern हम देखने वाल है that is pattern number 15 और इसका नाम है character pattern start करते हैं इसके code से अब अगर अगर देहांस देखें यह वाला pattern और जो last pattern हमने solve के वो almost same है जस इसके अंदर difference के वहाँ पे मेरे पास एक integer value यहाँ पे क्या एक character value अब वहाँ पी क्या a key value start हो थी मेरे पास one से यहाँ पे char key value start होगी मैं बोल था char ch equals to a अब क्या था उस वाले में कर रहे था हम a key value plus plus ही यहाँ पे करें क्या ch plus plus अब जैसी में लिखाना ch plus plus यह करेंगा इस capital हेगा जो भी S का ही code होगा which is 65 65 को करेंगा plus plus क्या हो जाएगा 66 capital A का होता है 65 capital B का होता है 66 capital C का होगा 67 and so on अब क्या होगा जैसी इसके S का ही code के अंदर होगा plus plus तो तो क्या होगा A फिर B आएगा फिर C आए तो ये code और जो last code था वो almost same होगा मेरे पास तो फटा-फट से इसका code एक बार start करते हैं यहाँ पर आते हैं अब जो last मेरे पास code था मैं इसी को एक बार कर देता हूँ copy और इसी को मैं यहां पर लागे करदेता हूँ, paste और फिर इसी को करदेते हैं, ऊसे replace, इसका नाम, चेंज करदेते हैं, character pattern, और इसको करते हैं save, अब करना किया है, यहां पर, static int की जगह होगा, char, char को बोल देते है, char ch, और इसके default पर ले, start होगी, capital A से इसको करते हैं save अब इसको बोल देते हैं एक ही जगह हो जाएगा यह CH होगा यहाँ यहाँ पर भी बोलते थे क्या CH++ और इस function का भी जो नाम है मैं print number से change कर देता हूं character इसको भी change कर देते print number से print character और यहाँ पर थोड़ा नीचे आया जाते हैं यहाँ पर इसको चेंज कर देते हैं print character save करते हैं इसको एक बार और अब इस same code कर अगर चलाने कोशिश करें तो देखते हैं क्या output आता है इसको output आ रहा है A, B, C, D, E, F, G, H, I, J अब अगर इसको size अगर मैं change कर दूँ अगर यहाँ पर column के लिए मैं कर देता हूं change मैंने बोला 4, save करते हैं वापस अगर इसको चलाने के अगर कोशिश करें देखते हैं क्या output आता है करते हैं इसको रहा हम A, B, C, D, E, F, G, H, I, J तो यह था मेरे पास character pattern, तो thank you so much